ए सोलापुर हसन एक्सप्रेस कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 से चलने को तैयार है। हम आपकी सफल सुखद एवं मंगलमय यात्रा की कामना करते हैं। Solapur Hassan Express is now ready for departure from platform number 2. सात तीन शून्य आठ बागलकोट मैसूर एक्सप्रेस तीन Attention please on step 308 Bagalkot Mysore Express on platform number 3. कृपया लक्ष द्या A सोलापूर हसन एक्सप्रेस थोड्या वेळात प्लॅटफॉर्म क्रमांक 2 वरून सुटेल। कृपया ध्यान दीजिए ए सोलापुर हसन एक्सप्रेस कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 से चलने को तैयार है।